हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पापाजी टेक्नो में। मैं राहुल दोस्तों, आज आपके लिए ओप्पो A17 फ़ोन में एक बढ़िया टॉपिक वीडियो लेके आए हैं। तो आज के टॉपिक में बात करेंगे दोस्तों हम अपने फ़ोन के कीपैड साउंड प्रॉब्लम के बारे में। जैसे कि दोस्तों हमें यहाँ कीपैड साउंड आने लगता है, तो इस कीपैड साउंड को आप बंद कैसे कर सकते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो पे बने रहिएगा, और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने कीपैड तो ओपन कर लिया है, जैसे कि हमने मैसेज से कीपैड ओपन कर लिया है। देन इसे ऑन करने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग वाला ऑप्शन होता है, तो इसे हमको टैप कर देना है। जैसे ही टैप करेंगे तो हम आ जाएंगे अपने कीपैड के सेटिंग में। देन यहाँ पे हमें सेकेंड ऑप्शन होगा, इसको टैप कर देना है। जैसे ही टैप करेंगे आपको कुछ ऑप्शन आ जाते हैं, तो हमें थोड़ा स्क्रॉल करेंगे और यहाँ में ऑप्शन होगा साउंड ऑन कीपैड, देख पा रहे हैं साउंड ऑन कीपैड। तो हमें यहाँ से इसे बटन को ऑफ कर देना है। जैसे ही ऑफ करेंगे हम हो जाएंगे बैक और देखेंगे हमारे कीपैड का साउंड। तो जैसे कि दोस्तों देख पा रहे हैं कि हमारे फ़ोन का कीपैड का साउंड बंद हो चुका है। तो इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में कीपैड के साउंड को बंद कर सकते हैं दोस्तों। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।